एक जंगल में तोता और मैना रहते थे। दोनों अच्छे दोस्त थे। एक दिन उन्हें खाने की तलाश में दूर जाना पड़ा। रास्ते में उन्हें एक शिकारी मिला जो पक्षियों को पकड़ता था। शिकारी ने दाना डाला और जाल बिछाया। मैना सावधान रही, लेकिन तोता लोभ में आकर जाल में फंस गया। मैना उड़कर गई और अपने दूसरे दोस्तों की मदद लाई। सभी ने मिलकर तोते को आजाद कराया। तोता समझ गया कि लालच बुरी चीज है। उसके बाद वह भी हमेशा सतर्क रहने लगा। दोनों फिर से खुशहाल जीवन जीने लगे।